ହାଏ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଜସ୍ମନ୍ତ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଙ୍ଗନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ନର୍ସିଂ କୋର୍ସର ଫାର୍ଷ୍ଟ ରାଉଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟ ସବୁ କୋର୍ସର ପଳେଇ ଆସିଛି କାଲିଠୁ, ତ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଯାଇକରି ନର୍ସିଂ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ସିଷ୍ଟମରେ ଯାଇକି ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି, ଆପଣମାନଙ୍କର ଯାହା ବି ସବୁ ତା ରିଲେଟେଡ୍ ଡାଉଟ୍ ଅଛି ମୁଁ କମେଣ୍ଟରୁ ଆଉ ମେସେଜରୁ ପିକ୍ କରିକି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁଛି। ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯେମିତିକି ଡାଉଟ୍ ରହିଲା, ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ କେମିତି ଚୁଜ୍ କରିବେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ କେତେଟା ସିଟ୍ ଗଲା, ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ଆଉ କେତେଟା ସିଟ୍ ଅଛି, ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ନଦେଲେ କ'ଣ ହେବ, ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ସିଟ୍ କେତୋଟି ଅଛି, ମୋ ତଳ ରାଙ୍କ ପିଲା କ'ଣ ପାଇଁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟରେ ପାଇଲା, ମୁଁ କ'ଣ ପାଇଁ ପାଇଲେନି, ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ଦେଇକରି ଯଦି ଆମେ ଆଲଟମେଣ୍ଟ ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଚୁଜ୍ କରୁଛୁ, ଦେନ୍ ଆମର ସେ ଯେଉଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେଉଁ କଲେଜ ପାଇଥିଲୁ ସେ କଲେଜ ଆମେ ପାଇପାରିବୁ କି ନା ନାହିଁ, ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି କେବେଠୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବ ଦେବା, ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ରାଉଣ୍ଡରେ କ'ଣ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଆସିଲାନି, ତ ଏ ରିଲେଟେଡ୍ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟି ବନେଇବାକୁ ଯାଉଛି। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖନ୍ତୁ। ଆଉ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି ମୋ ଗ୍ରୁପ୍ରେ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଯାଇ ଜଏନ୍ ହେଇଯାନ୍ତୁ, ମୁଁ ସେଠି ସବୁ ଶୀଘ୍ର ଶୀଘ୍ର ଅପଡେଟ୍ କରିପାରୁଛି ଯାହା ବି ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ରହିଲା। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଭିଡ଼ିଓଟି ଟିକେ ଲେନ୍ଦି ହେଇଯାଇଛି, ତଥାପି ଧୈର୍ଯ୍ୟର ସହ ଦେଖନ୍ତୁ, ନିଶ୍ଚୟ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ବେନିଫିଟ୍ ରହିବ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗେ ଲାଇକ୍ ଆଣ୍ଡ ସେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଜମା ଭୁଲିବେ ନାହିଁ। ତ ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ପିଲାମାନଙ୍କର ବହୁତ ଡାଉଟ୍ ରହୁଛି କି ଆମର ଏବେ କେତେଟା କଲେଜ, ମାନେ ଯେଉଁ ସବୁ କଲେଜ ରହିଲା ତାର ସିଟ୍ କ'ଣ ସବୁ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଇଗଲା, ଯେଉଁ ବି ସବୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ରହିଲା କଲେଜ ଆଉ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ରହିଲା ତାର ସିଟ୍ ସବୁ କ'ଣ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଇଗଲା କି? ତ ତାର ଆନ୍ସର୍ ମୁଁ ଏଇଆ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି କି ହଁ, ଆପଣଙ୍କର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ଯେତେଟା ବି ସିଟ୍ ଅଛି ଗୋଟେ କଲେଜରେ, ମନେକର 100ଟା ସିଟ୍ ଅଛି, ସେ 100ଟା ସିଟ୍ ହିଁ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଇକିରି ଆସେ। 100ଟା ସିଟ୍ର ମାନେ ନେମ୍ରେ ପିଲାଙ୍କର ନାଁ ଥାଏ, 100ଟା ସିଟ୍ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଇଯାଏ। ଯଦି ସେହି 100ଟା ପିଲା ତାଙ୍କର ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ଦେଲେନି ଟାଇମ୍ରେ, ତ ତାଙ୍କର ସେଠି ରିଜେକ୍ଟ ହେଇଗଲା, ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ନଦେଲେ ସେମାନେ ରିଜେକ୍ଟ ହେଇଗଲା, ତାଙ୍କର ମାନେ ଯେଉଁ ଆମର ଫର୍ମ ରହିଲା ତାଙ୍କର କାଉନ୍ସେଲିଂ ସେଇଟା ଆଗକୁ ଆଉ ବଢ଼ିପାରିବନି କି ସେ ଯେଉଁ ସିଟ୍ ପାଇଲେ ଆଉ ସେମାନେ ପାଇପାରିବେ ନାହିଁ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହଉ କି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ହଉ। ତ ତାପରେ କ'ଣ ହବ ନା, ସେ 100 ଜଣଙ୍କ ଭିତରୁ ମନେକର 10 ଜଣ ନ କଲେ, ଯଦି ସେ 100 ଜଣଙ୍କ ଭିତରୁ ମନେକର 100 ଜଣ ପାଇଛନ୍ତି ଗୋଟେ କଲେଜରେ, ଦେନ୍ ସେଇ କଲେଜ ଭିତରୁ ସେଇ ଯେଉଁ 100 ଜଣଙ୍କ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ପାଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଭିତରୁ 10 ଜଣ କଲେନି, ତାଙ୍କର କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିବ କଲେନି, ତ ସେଠି କ'ଣ ହବ ନା, ଯେଉଁ ସେତେବେଳେ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟ ବାହାରିବ ଏଇ 10ଟା ସିଟ୍ ପାଇଁ ଯେତିକି ରାଙ୍କ ଯାଏ ପିଲା ପାଇଥିବେ, ମନେକର 1ରୁ ଆସିଛି କେତେ, ମନେକର 120 ରାଙ୍କ ଯାଏ ପିଲା ପାଇଛନ୍ତି, ଆଉ 10ଟା ପିଲା ବି ଆଉ 20ଟା ପିଲା ମେ ବି କରିନାହାନ୍ତି, 120 ରାଙ୍କ ଯାଇ ପାଇଛନ୍ତି, ତ 120ରୁ ଦେନ୍ କାଉଣ୍ଟ ହବ 130, 120ରୁ 130 ଭିତରେ ଯେଉଁ ରହିଲେ 10ଟି ପିଲା ସିଏ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡରେ ସିଲେକ୍ସନ୍ ହେବେ, କିନ୍ତୁ ସେ 10ଟି ପିଲା ହେବେ ବୋଲି ମାନେ ନାହିଁ, କାରଣ ସେମାନେ କ'ଣ ଚଏସ୍ ଦେଇଛନ୍ତି ସେଇଟା ବି ଡିପେଣ୍ଡ କରେ। ତ ସେମିତି ତଳକୁ ଯେଉଁମାନେ ରହିଲେ ତାଙ୍କର ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ଆସିବ, ତ ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ତାଙ୍କର ଆସିବ, ଆଉ ସେଇ ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ମନେକର ସେ ଯେଉଁ 10ଟା ପିଲା ପାଇଲେ, ତାଙ୍କର ଯଦି 2 ଜଣ ଖଣ୍ଡେ ତାଙ୍କ ଭିତରୁ କଲେନି, ଦେନ୍ ସେଇ ଯେଉଁ 2ଟା ସିଟ୍ ପାଇଁ ଆସିବ ଥାର୍ଡ଼ ରାଉଣ୍ଡ, ବୁଝିପାରିଲେ? ତ ସବୁ ସିଟ୍ ଆଗ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଇଯାଏ, ଯଦି କିଛି ପିଲା ଆଡ଼ମିସନ୍ ନ କଲେ ବହୁତ ପିଲା ଆଡ଼ମିସନ୍ କରନ୍ତି ନାହିଁ, ସେଥିପାଇଁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ପ୍ରୋସିଜିଓର କି ଯଦି ପିଲା ଆଡ଼ମିସନ୍ ନକଲେ ଦେନ୍ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ, ସେ ଯେଉଁ ସିଟ୍ ଭାକାଣ୍ଟ ରହିଲା ତାଙ୍କ ପାଇଁ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ ବାହାର କର, ଆଉ ଯଦି ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡରେ ନ କଲେ ତ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଥାର୍ଡ଼ ରାଉଣ୍ଡ ବାହାର କର, ଏଇଟା ହେଉଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ନିୟମ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣଙ୍କର ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଯାଇଥିବ କି ଯେଉଁ ମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଲଟମେଣ୍ଟରେ ସବୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସବୁ କଲେଜ ସିଟ୍ ଯେଉଁ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ କଲେଜ ରହିଲା ସମସ୍ତଙ୍କର ସିଟ୍ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହୋଇଯାଏ, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ଭିତରେ ନ କଲେ ଯେଉଁ ପିଲାମାନଙ୍କର ନ କଲେ ତାଙ୍କର ସିଟ୍ ଯେଉଁମାନଙ୍କର 10ଟା କି 20ଟା ବଞ୍ଚିଲା, ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମର ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ ପୁଣି ବାହାରେ, ତ ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ ପରେ ଯଦି ଭାକାଣ୍ଟ ସିଟ୍ ବଞ୍ଚିଲା ତ ଥାର୍ଡ଼ ରାଉଣ୍ଡ ବାହାରେ। ତ ଭାବୁଛି ଆପଣଙ୍କର ଡାଉଟ୍ ସବୁ କ୍ଲିୟର୍ ହୋଇଯାଇଥିବ। ଆଉ ଗୋଟେ ଡାଉଟ୍ ଅଛି ଆପଣମାନଙ୍କର କି ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଆମେ କେମିତି ଚୁଜ୍ କରିବୁ ସେକେଣ୍ଡ ଆଲଟମେଣ୍ଟ ପାଇଁ, ତ ମୁଁ କହି ରଖୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ କି ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଏବେ ଚୁଜ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ, ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଏବେ ଚୁଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମା ବି ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଆପଣମାନେ ଚୁଜ୍ କରିବେ କେବେ ନା, ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ଦେବେ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରିଜ୍ ଆଉ ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଆସିବ। ତ ଆମର 24ରୁ 28 ଡିସେମ୍ବର ଭିତରେ ଆମର ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ଦେବାର ଟାଇମ୍ ଅଛି, ତ ଆମକୁ ସେଇ ପିରିୟଡ଼ରେ ହିଁ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ଆପଣମାନେ ପାର୍ଟ କୋର୍ସ ବି ଦେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରିଜ୍ ଆଉ ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଆସିବ, ବୁଝିପାରିଲେ? ତ ଆପଣଙ୍କୁ କମ୍ପଲସରି ଯଦି ଗୋଟେ କଲେଜରେ କରିବାର ଅଛି ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରିଜ୍ ଦିଅନ୍ତୁ, ତାପରେ ଚଏସ୍ ଫର୍ ଅପଗ୍ରେଡେସନ୍ ଅଥବା ଫ୍ଲୋଟ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଚୁଜ୍ କଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ସେକେଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡରେ ଯଦି ଅଲଗା କଲେଜ୍ ଆସିଲା ତ ଆପଣମାନେ ସେଠି କରିବେ, ଆଉ ଯଦି ନ ଆସିଲା ଆପଣମାନେ ଯେଉଁଠି ପାଇଥିଲେ ସେଠି କରିପାରିବେ। ଭାବୁଛି ଆପଣଙ୍କର ଡାଉଟ୍ ସବୁ କ୍ଲିୟର୍ ହୋଇଯାଇଥିବ। ତ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଡାଉଟ୍କୁ ଯିବା। ନେକ୍ସଟ ଡାଉଟ୍ରେ ଅଛି
कि आमे जदि फास्ट सिलेक्शन रे गोटे जो कॉलेज पाइचू आमे यदि सेठी पार्ट कोर्स भी न देबू तो कौन प्रॉब्लम हबो गोटे सिंपल आंसर जदि आपण पार्ट कोर्स भी न देबे जो कॉलेज रे आपणकर सिलेक्ट हेची देन आपणकर सीटेट कैंसिल हे जीवो आउ आपणकर सेकंड अलॉटमेंट रे भी बाहरिबोनी आउ थर्ड अलॉटमेंट रे भी बाहरिबोनी माने टोटल आउ आपणकर प्रोसेस आगु को भी जीवोनी आउ टोटल सेई जो सीट भी आपण पाइथिले आपण पाइथिले सेईटा भी कैंसिल हे जीवो बुझि परचोंदी तो जदि करिवार नाही पार्ट कोर्स भी जम्मा दियोंदुनी जदि कोठी भी करिवार नाही कारण पार्ट कोर्स भी थरे देबे माने आ रिटर्न आसीबोनी कथरा बुझोंदु आ जदि करिवार अछि जोठी पाइछंती तो पार्ट कोर्स भी दियंतु देन चॉइस फॉर अपग्रेडेशन मागन माने करंतु तो चॉइस फॉर अपग्रेडेशन जदि न आउची आपण सेठी करि पारिबे बाबू जे आपण माने बुझी पारथियो मु जा कहूची किछि नाही पूरा सिंपल सिंपल कथा आपण माने एते भी माइंड को पूरा रिस्ट्रक्ट न करिकरी कथा टिके बुझंतु आपण माने मु भाबुची आपण माने निश्चिंत बुझि परिबे तो पार्ट कोर्स भी न देले टोटल सीट कैंसिल हे जीवो तो आ गोट कथा मन मते डाउट रहू छी कि सेकंड अलॉटमेंट रे केतेटा सीट अछि बाकी मु कहि रखु छी सेकंड अलॉटमेंट पई एबे कह गेले किछि सीट बाकी नै सबु फिल अप होइ जे किंतु जितेबले पार्ट कोर्स भी देवाक पड़ो पार्ट कोर्स भी केते जन पिला देले सेटा डिपेंड करे कारण बहुत पिला थांती वेट कर थांती कि गवर्नमेंट रे हेले करिवे नले करिवेनी प्राइवेट रे कि प्राइवेट रे भी जो मन कॉलेज से माने चाहुतिबे से कॉलेज पाइले ही करिवे नले करिवेनी तो से माने फीस देबेनी तो सेति पई तांकर सीट टी कैंसिल हो जीवो किंतु ता परे जो पिलाटा से कॉलेज को देथबो चॉइस लकिंग रे सेई पिला ही पाइबो सेकंड अलॉटमेंट रे तो सेमिति कहि हेबोनी केतरा सीट होची सेईटा चॉइस आमर जो ये परे जणा पड़िबो माने कोर्स फी परे के जण देले के जण न देले जति जण न देले तांको सीटा वैकेंट रहइबो बाबूजी बुझी परतिबे आपण सेकंड अलॉटमेंट रे सेमिति किछि सीट जमा भी नाही आपण माने एयाकू मनरो द्वंद्व को दूर करंदु तो आउ गोटे कथा मुझे आपको कही रखुची कि पिला बहुत डाउट रोज मुझे देखी कौन डाउट रोज ना मो तल रैंक पिलार गवर्नमेंट आसी किंतु मोर कौन पे आसी मुझको डायरेक्ट ये वीडियो रे कही दौर देखु मुझे कि 379 जाए 379 जाए पिला पाइबे युआर फिमेल रे युआर फिमेल रे 379 मु गेस कर माने कहीली कौन पाई ना जेहेतु 700 लाखटा सीट थिला किंतु देखंतु मु आपनको डायरेक्ट ए पीडीएफ रे देखै दोची ए पीडीएफ जो हमर फास्ट अलॉटमेंट बीएससी नर्सिंग रे बाहर जी एटे देखंतु युआर फिमेल 452 नंबर रे जने पाइछि कौन पाई पाइछि आपन भाबुतिबे कि मु भूल कहिछि किंतु मु जमा भी भूल कहिनि मु जहा गेस करथिले ठीक करछि किंतु छै 452 जण रहिले 452 रैंक कौन पाई पाइला ना छै जो 452 सॉरी 452 पूर्वरु जो माने रहिले से माने कोन करछंती ना सिलेक्शन करिछंती से मानकर सिलेक्शन जदि करिथांते जदि समस्ते सब गवर्नमेंट देथांते देन 379 पिला ही पाइथांते ताटू अधिक जम्मा पाइन थांते किंतु जेहेतु कोन हेजी देखंतु मा आपनकू डायरेक्ट एटी कहि दोउची देखंतु देखंतु यू आर फीमेल 452 रे जणे पाइले कहिछि देखंतु एटी किंतु ओ लास्ट 452 जन पाइले देखो ये जन युआर फिमेल 451 अच्छी किंतु प्राइवेट रे पाई कौन पाई ना ये टोटाली कॉलेज जितिक रहिला प्राइ गवर्नमेंट से टोटाली कॉलेज केबे भी देइन थिबे बुझ पड़छंती तो सेइटा ही डिपेंड करे आपण केतेटा चॉइस लॉकिंग करछंती केतेटा चॉइस फिलिंग करछंती आ आपण जदि चॉइस लॉकिंग देथिबे गवर्नमेंट कॉलेज गोटे देथिबे तापर माने प्राइवेट सब देथिबे तर केमिथि होबा आपणकर जदि मु कहथले कि जो जदि गोटे सब माने जो 379 रैंक जो माने पाइछंती सेइ सब पिला जदि सब गवर्नमेंट चूज करथिबे ताहाले 379 पिला ही पाइबे किंतु ता भितरे बहुत पिला मानकर भूलभाल रहउची कि अधे पिला अछंती गवर्नमेंट गोटे दुटा देदेले अधे पिला अच्छा गवर्नमेंट गोटे दुटा देदेले देन प्राइवेट देदेवे बुझिपार्चं तो गवर्नमेंट गोटे दुटा कनसीडर है जदि से नाला देन प्राइवेट कनसीडर है देन जब प्राइवेट होगा किंतु जदि आप सब गवर्नमेंट देता आप सबुटी मानने कनसीडर होता देन 379 पिलाता किंतु यहाँ गोटे तो जो मानक नई खुश मानने ये खबर दुख खबर किंतु जो मानकर हेची मु कहि दोची एथी पई ही आपणकर प्रॉब्लम हेची बुझि परचोंदी तो एथी पई ही प्रॉब्लम हेची देखंतु एटी रे ना यू आर फीमेल 452 रे पाइला किंतु 400 माने 51 रे जणे प्राइवेट पाइला कोन पई ना तार जेहेतु ऑप्शन देखंतु 447 रैंक देखंतु 447 रैंक प्राइवेट रे पाइचोंदी किंतु 452 पाइचोंदी किंतु से 452 जे पाइची से सब सिलेक्शन करथिबो नले से सब गवर्नमेंट आग देथिबो देन प्राइवेट देथिबो किंतु ये जो पिला कौन करेंगे ना फास्ट गवर्नमेंट देदे देन प्राइवेट दे देते मैंने पाख प्राइवेट देते देन गवर्नमेंट देते देन प्राइवेट देते एमती ही करेंगे से भूल मानक
माने गवर्नमेंट रैंक देना भावुची तो देखु देखु मुझा कह ची देखु यू आर फिमेल गवर्नमेंट पाई बहुत पिला देखु आहरी के पिला अच्छा एमती करिए कि गवर्नमेंट पाईना कौन पाई ना जेहेतु ऑप्शन रे भूल अच्छी ऑप्शन रे देखो ये जैसे तीन सौ तेयला रखी या गवर्नमेंट मानने सियोर होगा थुआ तीन सौ तेयला रैंक सियोर होदी से मैंने तीन सौ तेयला रैंक सियोर होदी मैंने सब गवर्नमेंट सीट दे था कि देखो ये प्राइवेट से मैंने चूज कर छः नंबर में तो आम नौटा हूँ सीट कौन नौटा गवर्नमेंट सीट मैंने गवर्नमेंट कॉलेज नौटा सी छः नंबर में देखते प्राइवेट तांकर केमी हम तांकर सब कनसीडर हम ना तो सही छः नंबर कनसीडर में प्राइवेट पलैसी तो यही भूल हो आपर से ही गवर्नमेंट आसीनी आ जो मान गवर्नमेंट आसी से मैंने सब चूज करेंगे भावुच्छी बुझीपे आप देखि नि आपण मानकर कोटी कौन है मुझे जो 452 रैंक देखोली मुझे तरह देखी देखूँ 452 रैंक जी मैंने पाई देखूँ सी 8 नंबर में देखकर जो चॉइस लकिंग रे 8 नंबर में भी से मैंने पाई भावंतु 9टा गवर्नमेंट कॉलेज रु से सब कॉलेज किंतु ये जो 400 मनकर 50 पिलाटी देखूँ ये 7 नंबर सॉरी ये जो 451 पिलाटी ये 6 नंबर में प्राइवेट दे देख छः नंबर प्राइवेट दे तो तार केमी कनसीडर हे तार आउ तीन टा कॉलेज रही सी सब देता गवर्नमेंट देन तार सियोर गवर्नमेंट आता भाबूँ आपने भिडियो बुझीपे आदि बुझीपना कमेंट कर मुझ निश्चय 100% रिप्लाई देवा चेस्टा करी आदि भी टेलीग्राम कि ह्वाट्सअप ग्रुप जॉइन होना जल्दी जल्दी जाए जॉइन होती आ सी भी मेसेज करूँ मुझे आपको 100% रिप्लाई देवी तो ठीक अच्छे भाबूँ आप विषय डाउट क्लीयर होती ही पे हईराण होती जेहतु तर चॉइस लॉकिंग चॉइस फिलिंग देला बेले भूल भाल देखते मैंने भूल भाल ना बाकी से भाई कि पाख प्राइवेट रे करेंगे आउ पाख गवर्नमेंट रे करेंगे मैंने दूर गवर्नमेंट रे करेंगे ना एथि पई से माने चॉइस फिलिंग करछन्दि किंतु जो मैंने सब गवर्नमेंट देखते ऑब्वियसली आसो ना तो कारण कौन पाई ना ऊपर पिला प्राइवेट रे बुझिपार्थ तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट डाउट को जी पिला डाउट रोच कि आम पार्ट कोर्स फी देलु आउ फ्लोट भी चूज कलु देन सेकेंड अलॉटमेंट रे कॉलेज रे सेकेंड अलॉटमेंट रे जदि किछि भी कलेक्ट माने कॉलेज न आसे देन आउ थरे पेमेंट करबा को पड़िबो कि जमा भी पेमेंट करबा को पड़िबो नहीं जदि सेकेंड अलॉटमेंट आसे भी आपन को वन टाइम ही पेमेंट करबा को पड़िबो आउ जदि आपन फर्स्ट अलॉटमेंट रे सीट पाइ छथि पेमेंट कर दे छथि आउ सेकेंड अलॉटमेंट रे आउ गोटे सीट पाउ छथि देन आपन को किछि करबा को पड़िबो नहीं सेकेंड अलॉटमेंट रे आउ थरे पेमेंट माने कोर्स फी देबा को पड़िबो नहीं आउ जदि पाउ नाहंदी भी कोर्स फी देबा को पड़िबो तो किसी भी ओरिड हूँ सेकेंड अलॉटमेंट हो कि थर्ड अलॉटमेंट हो जमा भी गोटे थर ही आप कोर्स फी पेमेंट करने को पड़ो भावी आपने बुझीपे तो नेक्स्ट डाउट रोज पार्ट कोर्स फी आम केबू स्टार्ट हम देवा तो पार्ट कोर्स फी देवा आम स्टार्ट 24-28 डिसेंबर भितर तो किसी भी व्यस्त हूँ ना मुझे जब भी ऑप्शन आसो मुझको अपडेट करदेवि तो भाव आपड़ोट भल लगी आउ जो पे भाँच कि फास्ट राउंड रे कौन पाई आसलानी तो से कहूँ कि से चॉइस लॉकिंग चॉइस फिलिंग बेले किसी भी भूल थी किसी भी भूल मानने सी भावि गोटे जगार आसीजो कि जगह जी ऊपर जो सब पिला रही सेठी पकईदे थे तो आसी नौ मुझे जो लाइव देखेदेली कि कौन पाई आसीनी ना जेहेतु ऊपर कॉलेज पिला प्राइवेट को चूज कले दे तल पिला अलरेडी अलमोस्ट पाई ना गवर्नमेंट भावुँ आपण को मानने बुझीपे मुझे कौच तो आउ गोटे कथा पिला डाउट रोच कि फ्लोट करापर आम जदि सेकेंड अलॉटमेंट रे नहला देन आम फास्ट कॉलेज रे पाई पारू कि ना तो किसी भी ओरिड होगा पड़ो नहीं आपण मैंने जदि भी सेकेंड राउंड रे पा ना जो जो कॉलेज फास्ट राउंड रे पार्ट कोर्स भी काटी थे से ही कॉलेज आपणकर जमा भी व्यस्त हूँ ना से ही कॉलेज आपड़ एडमिशन करेंगे जदि सेकेंड अलॉटमेंट रे किसी भी कॉलेज आसुना तो ठीक अच्छे भिडियो को आउ लेंदी न कर शेष करुँची आगे भी किसी डाउट आसला पाला मुझे निश्चय क्लीयर करी तो ठीक अच्छे आज ये जदि भिडियोटी भल लगे लाइक कमेंट शेयर करने जमा ही भूलें आ चैनल को सब्सक्राइब जब कर दिखाँ जब नुआ अच्छा आउ व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छी जाकि जल्दी जल्दी जॉइन होती सेठी सब पीडीएफ सब अपडेट शीघ्र शीघ्र दे पारे तो ठीक अच्छे रही जय जगन्नाथ।